घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बरसात के मौसम में मसाला चाय पीने के अनेक फ़ायदों के बारे में। बारिश अपने साथ कई तरह की बीमारियां लेकर आती है, जैसे सर्दी, जुकाम, खांसी, पेट में दर्द, पेट में इन्फेक्शन जैसी कई बीमारियां होती हैं। कमज़ोर इम्यूनिटी वाले लोगों को बार बार ये परेशानियां होती रहती हैं। दरअसल कमज़ोर इम्यूनिटी वाले लोगों को डेंगू, मलेरिया और वायरल फीवर जैसी बीमारियां भी बरसात के मौसम में बार बार होती रहती हैं। ऐसे में आप इन बरसाती बीमारियों से बचने के लिए स्पेशल मसाला चाय का सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, इस चाय में कई तरह के खास मसालों का इस्तेमाल किया जाता है और इसीलिए ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद बन जाती है। आइए जानते हैं इन चाय को बनाने की विधि और इस्तेमाल करने का तरीका और इनसे होने वाले फ़ायदों के बारे में। दोस्तों, पहली चाय है अदरक और तुलसी वाली चाय। बारिश के मौसम में अक्सर हमारा पाचन तंत्र खराब हो जाता है और पेट की समस्याएं तेज़ी से बढ़ने लगती हैं। इसके अलावा दूषित पानी और खाना खाने से पेट में इन्फेक्शन और फूड पॉइजनिंग का भी खतरा बढ़ जाता है। ऐसी स्थिति में चाय में अदरक और तुलसी डालकर बनाएं और इसका सेवन करें। अदरक एंटीबैक्टीरियल होने के साथ साथ एंटी इन्फ्लेमेटरी भी होती है, जो कि इन्फेक्शन से बचाने के लिए और सूजन कम करने में भी मददगार है। तुलसी एंटीवायरल और पेट दर्द और वायरल इन्फेक्शन को कम करने में मदद करती है। साथ ही ये दोनों मिलकर शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाते हैं और संक्रामक बीमारियों से बचाव करते हैं। दूसरी चाय है लेमन ग्रास टी। ब्लोटिंग और कंजेशन में लेमन ग्रास बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। लेमन ग्रास में शक्तिशाली एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण होते हैं, जो सर्दी, खांसी और फ्लू को ठीक करने में मदद करते हैं। इसमें विटामिन सी, विटामिन ए और एंटीऑक्सीडेंट सीने में जमा कफ को पिघलाती है और कंजेशन कम करने में मदद करती है। इसके अलावा लेमन ग्रास का एंटी एसिडिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण ब्लोटिंग में कमी लाती है। तो दोस्तों, इन तमाम फ़ायदों के लिए चाय में लेमन ग्रास डालकर बनाएं और इसका सेवन करें। बारिश में आपको इससे बहुत फ़ायदे होंगे। तीसरी चाय है दालचीनी और काली मिर्च वाली चाय। सर्दी जुकाम में दालचीनी और काली मिर्च बहुत ही काम की चीज़ है। ये दोनों ही एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर होती है, जो कि सर्दी जुकाम की समस्या को कम करते हैं। इसके अलावा ये इम्यून सेल्स को बढ़ावा देते हैं और जिसकी वजह से बरसात के दिनों में होने वाली बीमारियों से बचाते हैं। तो दोस्तों, इस बारिश के मौसम में नॉर्मल चाय ना पीकर इन 3 तरह की मसाला चाय का सेवन करें और अपने आप को बरसात में होने वाली तमाम तरह की बीमारियों से बचाएं और हेल्दी रहें। आज के लिए सिर्फ इतना ही। आप देख रहे थे घरेलू उपचार और सुखी जीवन। हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि आपको हमारी नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलते रहें।